إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار قال الله تبارك وتعالى في سوره الشمس ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها حاضرین جمعہ خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے سامنے سورۃ الشمس کی چند آیتیں پڑھی ہیں اللہ تعالیٰ نے ان آیتوں میں انسان کے نفس کی قسم کھا کر نفس کی اچھائیاں اور برائیاں دونوں کو بیان کیا فرمایا وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا قسم ہے انسان کے نفس کی اور جو کہ اس کو برابر کیا گیا صحیح کیا گیا درست کیا گیا فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا اور اس نفس کی طرف رب نے جس نے اس کو برابر کیا درست کیا اسی رب نے اس کی طرف الہام کیا یا اس کے اندر یہ بات ودیت کر دی فُجُورَهَا کہ اس کے اندر فسق و فجور کی صلاحیت بھی ہے نفس کے اندر فسق و فجور غلطیاں اور اس کے شرور اس کی معصیتیں نافرمانیاں بھی ہیں وتقواہا اور اس کے اندر تقوی کی بات بھی ہے دونوں اللہ تعالیٰ نے ودیت کر دی ہے لیکن اب ہماری ذمہ داری قد افلح من زکاہا جس نے اس نفس کو پاک صاف کیا وہی کامیاب ہوا وقد خاب من دساہا اور جس نے اس نفس کی پرستش کر لی نفس کی بات سن لی نفس کی تابعداری کر لی وہ ناکام و نامراد ہو گیا قد خاب ناکام و نامراد ہو گیا حضرات ہماری زندگی ساری کی ساری آزمائش ہے اللہ نے زندگی پیدا ہی کی اسی لیے الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم واللہ جس نے موت و حیات کو بنایا ہے تاکہ تمہاری آزمائش ہو اور سورہ فرقان میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَجَعَلْنَا بَعْضَكُمْ لِبَعْضٍ فِتْنَةً أَتَصْبِرُونَ تم میں سے ہر ایک کو دوسرے کے لیے باعث آزمائش بنایا ہو ہماری طبیعتیں ہمارا نفس ہمارے لیے آزمائش ہے ہر ایک دوسرے کے لیے آزمائش ہے لیکن آج میرا موضوع ہے نفس انسان کا نفس اور اس کی تربیت اس کا شر ہمارا نفس ہمارے لئے آزمائش ہے ہمارا نفس ہمارے لئے آزمائش ہے
अल्लाह ने इस नफ्स के अंदर दोनों बातें रखी है, अच्छाइयां भी है बुराइयां भी है। अच्छाइयों को हासिल करना, बुराइयों से दूर रहना, यह हमारे लिए आजमाइश की घड़ी है। हमारा नफ्स हमें बुराई का हुक्म भी देगा और अच्छाई की तरफ उभारेगा भी है, लेकिन इन्ना नफ्सन अम्मारतुम बिस्सू, सूरह यूसुफ में अल्लाह ने फरमाया ये हमारा नफ्स बुराई का हुक्म देने वाला ज्यादा होता है, बड़ा शदीद होता है। कि ला अम्मारा मुबालगा सुपरलेटिव डिग्री है ये, यानी सबसे ज्यादा हुक्म देने वाला बिस्सू बुराई का, और यही हमारे लिए आजमाइश की घड़ी है, आजमाइश का मकाम है कि हम नफ्स की इन आजमाइशों को और नफ्स के इन बुराइयों के हुक्म देने को कंट्रोल करें। हजरत प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसीलिए नफ्स की इन आजमाइशों से, नफ्स की बुराइयों से पनाह तलब किया करते थे। कई एक नुसूस है आप और हम हर खुतबे में सुनते हैं, नबी ने खुतबाए हाजा में रखा है, खुतबाए जुमा हो, खुतबाए ईदाइन हो, खुतबाए निकाह हो, आम खुतबा हो, हर मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये पढ़ा करते थे, ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا। اے اللہ تعالی تیری پناہ میں میں آنا چاہتا ہوں, میں تیری پناہ چاہتا ہوں, من شرور انفسنا, ہمارے نفس کے اندر جو شر ہے اور برے اعمال ہیں ان سے اللہ تعالی میں تیری پناہ میں آتا ہوں۔ اللہ کے رسول بار بار یہ پناہ طلب کیا کرتے تھے اور اللہ سے یہ دعا کرتی, اللہ ایک पल के लिए भी हमें नफ्स के हवाले ना करना वरना हम बर्बाद हो जाएंगे। या हय्यू या कय्यूम बिरहमतिका अस्तगीस असली ली शानी कुल्ला वला तकिलनी इला नफ्सी तरफत आईन। अय अल्लाह ताला तू मेरे मुझे अपने आप को अपने नफ्स के हवाले एक पल भर भी मत किया कर। ऐसे बेशुमार नुसूस है। अरबी में कहा जाता है सबसे बड़ा दुश्मन अगर हमारा है तो खुद हमारा नफ्स है, खुद हमारा नफ्स हमारा सबसे बड़ा दुश्मन है। अरबी में कहा जाता है कि आदा अदुविका बैन जंबैक, तुम्हारा सबसे बड़ा दुश्मन तुम्हारे पहलू में है, तुम्हारे दो पहलुओं के बीच में है, यानी तुम्हारा नफ्स। हजरत ये जो नफ्स है इसके बेशुमार नुकसानात हैं और बेशुमार इसके फितने और फसाद हैं और बेशुमार इसके शर हैं। अगर हम इसको कंट्रोल कर लिए तो ही कामयाब है। कद अफलह मन ज़क्काहा, ये नफ्स दो धारी तलवार है, दो धारी तलवार है। इससे अच्छा काम भी कर सकते हो, बुरा काम भी कर सकते हो, और यही हमारे लिए आजमाइश है कि हम क्या करते हैं। अगर हमने नफ्स को कंट्रोल कर लिया तो ही जन्नती हो सकते हैं वरना बहुत मुश्किल है। अल्लाह ताला ने फरमाया वो अम्मा मन खौफ मकाम रब्बी वनहा नफ्स अनिल हवा, वो इंसान जो अल्लाह के सामने खड़े होने का डर को अपने दिलो दिमाग में उजागर किया, वनहा नफ्स अनिल हवा और नफ्स को ख्वाहिशात से रोक लिया, फइन्नल जन्नत हियल मावा, तो उसका ठिकाना जन्नत है। और जिसने नफ्स की ख्वाहिशात को कंट्रोल नहीं किया, रोका नहीं, तो वो जन्नती नहीं हो सकता है। हजरात आइए आज के इस मुख्तसर खुतबे में हम मालूम करते हैं कि हमारे नफ्स के अंदर जो शर है उसकी क्या क्या कैफियतें हैं, क्या क्या नौइयतें हैं, उसके काइंड्स क्या क्या हैं, ताकि हम उसको कंट्रोल करके जन्नती हो सके। बहुत सारे इसके शुरूर हैं, नुकसानात हैं, उनमें से बाज आपके पेशे खिदमत है। सबसे पहली बात, हमारा ये नफ्स ख्वाहिशात अरमानों का आरजुओं का अमजगाह है। हमारे नफ्स में ख्वाहिशात बहुत होते हैं, अरमाने बहुत हैं, आरजुएं बहुत हैं, इतने अरमान इतने आरजुएं कि खत्म ना हो। शायर की जबानी कि हमारा नफ्स इतना बड़ा हरीस है और ख्वाहिशात और आरजुओं के आमजगा इतने ज्यादा हैं कि हजारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, बहुत निकले मेरे अरमा फिर भी कम निकले। कि हजारों ख्वाहिश ऐसी है एक ख्वाहिश की तकमील के लिए दम निकल जाए, एक ख्वाहिश की तकमील के लिए। अब हजारों ख्वाहिशें तो बहुत ऐसी पड़ी हुई है, इसलिए नफ्स ख्वाहिशात
आरजू ये बहुत करेगा हमारा ये नफ्स, उसको क्या करना है, कंट्रोल करना है। इस्लाम का मनहज क्या है, इस्लाम का तरीका क्या है, मैं आपको बता देता हूं। बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि इस्लाम नफ्स को पूरी तरह से कुचलने को कहता, नहीं, पूरी तरह से कुचलने को नहीं कहता है, और ये भी नहीं कहता कि नफ्स में जो भी आए हर एक काम करो, नहीं, बल्कि इस्लाम ये कहता कि कंट्रोल करो, कंट्रोल करो, एतदाल में रखो, कैसे, बैलेंस करो। वो ख्वाहिशात, वो आरजुएं जो इस्लाम के मुताबिक है उन पर अमल किया करो, वरना हर ख्वाहिश को दबाओ कुचलो तो रहबानियत है। गैरों ने जो किया है कि अगर उनके मजहबी रहनुमा हैं, वो समझते हैं कि नेक और परहेजगार इंसान वही है जो शादी ब्याह ना करें, अपने जायज ख्वाहिशात को भी कुचलें, कंट्रोल करें और उनको पामाल कर दें, और उनको वो क्या करे, बर्बाद, उनको एकदम कुचल के कुर्बान कर दें। नहीं, इस्लाम ये कहता है जायज ख्वाहिशात को पूरा करो, जायज ख्वाहिशात पूरा किया करो, ये कोई गलत काम नहीं है बल्कि कार्य सवाब है। अलबत्ता जो गलत ख्वाहिशात हैं, गलत ख्वाहिशात हैं, उनको कुचलो, उनको कंट्रोल करो, और उनको तुम उन पर अमल करते हुए जब नफ्स के अंदर ये बात आए तो उस वक्त अपने आप को कंट्रोल करो। यही सबसे बड़ा मुजाहिद है, यही सबसे बड़ा मुजाहिद है जो अपने नफ्स के साथ मुजाहदा कर ले, अपने नफ्स के साथ जिहाद कर ले, फाइट कर ले। हजरत, इस्लामी कहता है कि तुम्हारी जो ख्वाहिशात हैं, अरमान है ना, इनको कंट्रोल करने के लिए, बैलेंस करने के लिए, एतदाल में रखने के लिए क्या करना है, इसका इलाज, इसका इलाज कि ख्वाहिशात आरजुएं बहुत ज्यादा हैं, क्या करो, कनात इख्तियार करो, कनात इख्तियार करो। कनात क्या है, कोशिश के बाद, मेहनत के बाद जो मिल जाए उस पर राजी हो जाओ, उस पर राजी हो जाओ, अल्लाह तेरा शुक्र है, तूने जो दिया है उस पर मैं राजी हूं, उस पर मैं राजी बराजा हूं। और अगर अपने से ऊपर वालों के देखोगे, ऊपर वालों को देखोगे तो उसके ऊपर के कोई लिमिट नहीं है, बहुत है उसके ऊपर, और है कोई बहुत ज्यादा इल्म वाला है उससे ऊपर कोई इल्म वाला है, कोई दौलत वाला है उससे ऊपर भी दौलत वाला है, हुस्न जमाल वाला है उसके ऊपर भी है, कोई ओहदा और मनसब वाला है उसके ऊपर भी है। इसलिए हमेशा अपने से नीचे वाले को देखो। सही मुस्लिम की हदीस से नबी ने फरमाया, उन्दुरु मन हुआ असफला मिनकुम वला तंदुरु मन हुआ आला मिनकुम। तुम अपने से नीचे वाले को देखो, ऊपर वाले को मत देखा करो, ये सोचो अल्लाह तेरा शुक्र है, तूने इससे तो मुझे अच्छा रखा है, अल्लाह तेरा करम है, इससे तो मुझे अच्छा रखा है। अपने से नीचे वाले को देखोगे फइन्नहु अजदरु अल्लाह तजदरु नेमत अल्लाह, तो ये ज्यादा ज्यादा मुनासिब है और ज्यादा काबिल बात होगी कि तुम अल्लाह की नेमतों को हकीर नहीं समझोगे। अगर ऊपर वालों को देखोगे, हजार नेमतें आपके पास हैं, लेकिन आप लाखों नेमतें वालों को देखोगे तो हजार नेमतों को आप अपने आप के लिए हकीर समझोगे और अल्लाह की नाकदरी और नाशुक्री करोगे। इसलिए हमेशा अपने से नीचे वाले को देखा करो। और दुनिया में हर आरजू, हर तमन्ना और हर ख्वाहिश को पूरा करने वाले ये जो कुफ्फार और मुश्रिकीन हैं, दुनिया और दुनिया की नेमतें इनको खूब मिली हुई है। अल्लाह ताला ये कहता है जो अल्लाह के नाफरमान है, गुनेगार है, काफिर है, फासिक है, फाजिर है, जालिम है, जाबिर है, मैं तो चाहता हूं इनको और नवाज दू, और नवाज दू, और नवाज दू, और कितनी नवाजिश अल्लाह ताला ने सूरह ज़ुख़रुफ़ वगैरह में बयान किया। मैं तो ये चाहता हूं इनके घरों को सोने का बना दूं, इनके दरों दीवारों को सोने का बना दूं, इनके छतों को सोने का बना दूं, वो जिसमें बैठते हैं वो भी सोने का बना दूं, इतना दे दूं, इतना दे दूं। फिर उसके बाद अल्लाह की गिरफ्त जब आए, ये सब दुनिया में ऐसे ही पड़े रहेंगे, अल्लाह के पास जाकर जवाब देना पड़ेगा। अल्लाह ताला ने सूरह अहकाब में बयान फरमाया, वयौम युरदुल लदीना कफरू अलन नार, और याद करो उस वक्त को जिस वक्त काफिरों को जहन्नम में, आग में पेश किया जाएगा,
और आग में डालते हुए उनसे कहा जाएगा अदहब तुम तो तय्यिबातिकुम फी हयातिकुम अद्दुनिया, दुनियावी जिंदगी में हर ख्वाहिश तुमने पूरी कर ली, हर अरमान को पूरा कर लिया, हर आरजू को तुमने मिटा लिया, नफ्स की हर बात को तुमने मान ली, दुनियावी जिंदगी में सब कुछ हासिल कर लिया, अब यहां कुछ नहीं है। वस्तमतअतुम बिहा, और वहां तुमने फायदा उठा लिया, हर तरह का फायदा उठा लिया। فَلْيَوْمَ تُجْزَوْنَ عَذَابَ الْهُونَ, आज तुम्हें रुस्वा कुन अजाब के जरिए से उन चीजों का बदला दिया जाएगा जो दुनिया में तुमने हर तरह के अरमानों को पूरा किया था। बिमा कुन तुम تَسْتَكْبِرُونَ فِي الْأَرْضِ, जमीन में तकबर किया करते थे, बिगैर हक बिला वजह, वह बिमा कुन तुम तफसुकून, और जो तुम फिस्क फुजूर का काम करते थे, दुनिया में तुमने ये सोच लिया कि अगर हम गलत हैं तो हम क्यों आगे बढ़ रहे हैं, हर जगह पर हमारी तरक्की हो रही है, हर जगह पर हम आगे बढ़ रहे हैं, हर जगह पर हम बहुत अच्छे हैं, अल्लाह की नवाजिश हो रही है। याद रखो ये दुनिया हक और बातिल का मेयार नहीं है, यहां सबसे ज्यादा आजमाइश है अल्लाह के सबसे ज्यादा पसंदीदा बंदों पर आई हुई है, अंबिया और मुरसलीन पर। और अल्लाह के रसूल ने फरमाया अल्लाह ताला इदा अहब कौमर इब्तलाहुम, अल्लाह जिनको पसंद करता है उन्हीं को मुसीबतों में मुब्तला करता है। अल्लाह अकबर, ये अल्लाह के चहीते बंदे होते हैं। दुनिया में कोई अच्छा है तो ये अच्छाई का मेयार नहीं है, याद रखो मेरे भाइयों। इसलिए कनात इख्तियार करो, हर आरजू को हर ख्वाहिश को पूरा करने की कोशिश मत किया करो। नफ्स के शर में से एक शर यह भी है कि हमारा नफ्स बड़ा हरीस और लालची है। हमारा ये नफ्स, इसके अंदर जो शर है उनमें से एक शर ये है, ये बड़ा हरीस है, बड़ा लालची है, हर चीज के ज्यादा से ज्यादा होना, दौलत ज्यादा से ज्यादा चाहिए, घर बार प्रॉपर्टीज ज्यादा से ज्यादा चाहिए, बंगले ज्यादा से ज्यादा और चाहिए, गाड़ियां और भी चाहिए, औदर मनसब और भी चाहिए, और इस नफ्स के अंदर ये हिर्स है, ये लालच है, और मत किया करो। बल्कि इसका भी तरीका यही है कि इस पे कनात इख्तियार करो, हलाल तरीके से अल्लाह जो दे उसको इख्तियार करके कनात इख्तियार करो। और न अल्लाह के रसूल ने फरमाया लौ कान लिब्ने आदम वादियान मिन ज़हब लबतगा सालिसा, अगर आदम की औलाद को सोने की दो वादियां मिल जाएं तो तीसरे की तमन्ना करेगा, तीसरे मिल जाए तो चौथा चाहेगा। ये जो नफ्स है ना, ये दोनों मिलती जुलती बात है कि इसके अरमान और इसके हिर्स बहुत ज्यादा शदीद होता है। इसलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसका इलाज बताया। इलाज क्या बताया कि देखो तुमको चाहिए तुम्हारे नफ्स में जब हिर्स आए तो अल्लाह ताला से इस दुआ को करते रहना, और इस दुआ पे जो अमल कर ले, सही मुस्लिम की हदीस है, अल्लाह के रसूल ने फरमाया तो वो कामयाब हो जाए। कद अफलह मन असलम, जो इंसान इस्लाम कबूल किया यानी अपने आप को अल्लाह के सामने सरेंडर कर दिया, अल्लाह ताला मेरी मर्जी नहीं, मेरी ख्वाहिशात नहीं, तेरी मर्जी मेरी जिंदगी में चलेगी, अय अल्लाह ताला तेरी मर्जी मेरी जिंदगी में चलेगी, तेरी मर्जी नहीं तो मैं उठूंगा नहीं, बैठूंगा नहीं, खाऊंगा नहीं, पीऊंगा नहीं, तेरी मर्जी हो तो मैं करूंगा वरना नहीं करूंगा। कद अफलह मन असलम, जो इंसान अपने आप को अल्लाह के हवाले किया वही कामयाब हो गया। वो रुजी का कफाफा, और कफाब भर उसको रोजी मिल गई, जरूरत भर उसको रोजी रोटी मिल गई। वो कन्नाहुल्लाहु बिमा आता, और जो कुछ अल्लाह ने दिया उस पर कनात इख्तियार कर लिया, वही इंसान कामयाब है, वही इंसान सुकून में रहेगा। आज इंसान की जिंदगी में सुकून नहीं, क्यों? उसको और चाहिए, दौलत और चाहिए, उससे ज्यादा चाहिए, ओहदा और मनसब और चाहिए, और इसी तरह से दुनिया के फायदे और चाहिए, और गाड़ी बंगले और के चक्कर में इंसान परेशान और हैरान रहता है, उसको सुकून में असर नहीं होता है। जो मिला उस पर राजी हो जाओ, इसी में सुकून है, सुकून इस जिंदगी से में हासिल होगा। हजरात, हमारे नफ्स में जो शर हैं उन शर में से एक शर ये भी है, हमारा नफ्स इंतकाम के सिलसिले में बड़ा शदीद वाकई होता है।
इंतकाम का जज्बा होता है इसके अंदर, उसने मुझे किया मैं इंतकाम लूंगा। दिल में रख कर पाल के पोस के उसको क्या करते, बड़ा बनाकर उससे इंतकाम का जज्बा बड़ा खतरनाक होता है, बड़ा शदीद होता है। हमारा नफ्स इंतकाम लेने में बड़ा शदीद वाकई हुआ है। नफ्स जब तक इंतकाम ना ले उस वक्त तक वो परेशान रहता है, उसको नींद नहीं आती है, सोचते रहता है कैसे इंतकाम लूं, कैसे इंतकाम लूं, क्या करूं, कब जाऊं, कब इंतकाम, कब कब मौका मिले, कब मौका मिले, इसी ख्याल में उसकी जिंदगी आजीरण होती है। ये सोच निकाल दो, ये सोच निकाल दो और अल्लाह के लिए माफ करना सीखो, अल्लाह के लिए माफ करना सीखो, दिलों में इत्मीनान मिलेगा, वरना आपको तन्हाइयों में भी इत्मीनान और चैन नहीं मिलेगा। अगर ये इंतकाम का जज्बा आपके पास परवान चढ़ता रहे तो जब तक आपको ये मौका ना मिले उस वक्त तक आप खुद परेशान रहेंगे। इसलिए अल्लाह के वास्ते माफ करना सीखो, सुकून मिलेगा। अल्लाह तबरक तआला ने कुरान मजीद में फरमाया वला मन सबर व गफर इन ذلك من عزم الامور, जो इंसान सबर करे और माफ कर दे ये बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है। गलती करने वाला छोटा होता है, माफ करने वाला बड़ा होता है और इंतकाम लेने वाला उससे छोटा होता है। गलती करने वाले से इंतकाम लेने वाला उससे छोटा होता है। कुत्ते ने हमें काटा, आप इंतकाम उसको भगा भगा कर काटोगे? बताओ, अगर आप उसके पीछे भागोगे तो लोग क्या कहेंगे आपको, बेवकूफ कहीं का, उससे भी छोटा है आप। इसलिए याद रखो, बड़ा बनना चाहते हो दिल बड़ा रखो, छोटा दिल रखकर बड़ा बनना चाहे नहीं हो सकता है। माफ करना सीखो। इसीलिए अल्लाह ताला ने सूरह सजदा में क्या फरमाया, हर जुमा में उसकी तिलावत होती है वजअलना मिनहुम अइम्मतन यहदूना बिअम्रिना लम्मा सबरू, कि हमने उन बनी इसराइल में से इमाम उनको बनाए जो सबर करने वाले हो, सबर करने वालों को इमाम बनाया जाता है और हाकिम वक्त होते हैं, सरदार बनता है, बड़ा बनता है। किसी जगह का बड़ा वही हो सकता है जिसके अंदर सबर का मादा हो, सबर करना सीखे। इंतकाम का मादा रखने वाला बड़ा नहीं बन सकता है। इसीलिए अरबी में कहा जाता है अल हसूद ला यसूद, जिसके अंदर हसद का जज्बा है, इंतकाम का जज्बा है, वो सरदार नहीं बन सकता है। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के वाकये से इबरत हासिल करो, कैसे उन्होंने अपने भाइयों को माफ किया। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इबरत हासिल करो, आपने फतेह मक्के के मौके पर कैसे माफ कर दिया और माफ कब करना है, जब आपने उस पर काबू पा लिया, इंतकाम ले सकते हो। अब पूरी तरह से आप इंतकाम के लिए अल्लाह ने मौका दे दिया, अब इंतकाम ना लेकर माफ करना, इसी को असल माने में माफी कहा जाता है, इसी को माफी कहा जाता है। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में इसीलिए फरमाया कि माफ़ अब्दुन अन मदलिमा यली अब्तग बिहा वजह अल्लाह अज़्ज़ वजल इल्ला ज़ादहु अल्लाह बिहा इज़्ज़तन यौमल क़ियामा, अगर कोई इंसान काबू पाने के बावजूद भी माफ कर दिया, रोज़े क़यामत अल्लाह ताला उसकी इज्जत को बढ़ाएगा। और अगर यहां इंतकाम ले लिया तो कुछ नहीं मिलेगा, कुछ नहीं मिलेगा। और इंतकाम में याद रखना, इस्लाम ये कहता है हां आप पर जुल्म हुआ आप इंतकाम ले सकते हो, लेकिन कितना, जितना हुआ उतना उतना। अगर आप उससे रत्ती बराबर भी आगे बढ़ गए इंतकाम लेने में, रत्ती बराबर भी आगे बढ़ गए, तो आप जालिम बन जाओगे अब, और वो जो जालिम था मजलूम हो जाएगा। इसीलिए अब हमारा नफ्स जो इंतकाम लेने में शदीद वाके हुआ है, इंतकाम मौका मिल गया आप जो चाहे इंतकाम लेता है, और पहले आप मजलूम थे आप जाकर जालिम बन जाते हो, और जो जालिम था वो मजलूम हो जाता है। इसीलिए हम तो पैमाइश नहीं कर सकते हैं ना, हम मेजरमेंट नहीं कर सकते हैं कि कितना इंतकाम लेना है। इसीलिए इस्लाम ने कहा माफ कर दो, इसी में खैर है, इसी में भलाई है। और अगर तुम इंतकाम लेना भी चाहते हो उसी हद तक लो जितना तुम्हारा हक है, हद से आगे बढ़ोगे तो बहुत बड़ा नुकसान होगा। हमारे नफ्स में जो फितना और शर है उनमें से एक है गुस्सा। हमारे नफ्स में गुस्सा है, गुस्से में आकर हम लोग क्या करते हैं, अनाप शनाप काम कर जाते हैं और उसकी वजह से बड़ा नुकसान होता है। इसीलिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि देखो पहलवान वो नहीं है,
पहलवान वो नहीं है जो कुश्ती में किसी को पछाड़ दे, पहलवान तो वो है जो अपने नफ्स को गुस्से के वक्त में कंट्रोल कर लिया करें। अरबी में इसी तरह से एक हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तिर्मिज़ी अबू दाऊद की सही रिवायत है, मन कदम गैज़ा, जो इंसान अपने गुस्से को कंट्रोल करता है, वहुवा कादिरुन अई उनफिदा हो और युनफिदा हो, कि वो इस बात पर कादिर है, अब मौका मिल गया कि उसको नाफिज कर सकता, गुस्से को भी इंतकाम को ले सकता है, गुस्से को नाफिज कर सकता है, लेकिन फिर भी वो माफ कर देता है। कल रोजे कयामत अल्लाह ताला उसको बुलाएगा और तमाम अला रोसिल खलाइक, तमाम मखलूकात के सामने बुलाकर कहेगा कि हूर में से जिसको चाहे तो इंतखाब कर ले, हूरों में से जिसको चाहे इंतखाब कर ले, क्योंकि तूने नफ्स को कंट्रोल किया। ये बहुत बड़ा जिहाद है ये, और इसीलिए फारसी में एक शायर कहता है, नहंगो अजदहा वो शेरे नर मारा तो क्या मारा, नहंग यानी बहुत बड़ा जो है जो शेर को इसको कहा जाता है, मूजी जानवर को कहा जाता है, नहंगो अजदहा वो शेरे नर मारा तो क्या मारा, सांप हो अजदहा हो शेर उनको मारा ये कुछ नहीं है, आप ये पहलवान नहीं हो, बड़े मूजी को मारा नफ्से अम्मारा को मारा, पहलवान तो वो है जिसने सबसे बड़ा नुकसान दे यानी ये नफ्स को मारा है, तो सबसे बड़ा काम सबसे बड़ा पहलवान तुम ही हो। और ऐसे लोगों को मुत्तकी कहा गया और उनके औसाफ में अल्लाह ने कहा जो लोग जन्नती है मुत्तकी है, वो इद्दत लिल मुत्तकीन, ये जन्नत मुत्तकी लोगों के लिए तैयार किया गया। सूरह आल इमरान में अल्लाह ने फरमाया मुत्तकी कौन है, अल्लदीना कहा के वल कादिमीन अल गैज़ वल आफीन अनिन नास, वो लोग जो गुस्से को कंट्रोल करते हैं, दबाते हैं और लोगों को माफ करते हैं, तो गोया कि यही लोग हकीकी माने में मुत्तकी और परहेज़गार हैं। हजरत हमारे नफ्स के अंदर जो फितना है और शर है उनमें से एक ये भी है, हमारा नफ्स बड़ाई चाहता है, बड़ा मैं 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 किया मैं किया मैं किया मैं मैं मैं, ये हमारे नफ्स के अंदर होता है। और ये मैंपन में क्या आता है, इंसान दूसरों को हकीर समझता है, अपने आप को बड़ा समझता है और दूसरों के बारे में उन्हें किया इन्हें किया वो क्या ये क्या वो क्या किया है, उन्हें क्या भी नहीं ये वो क्या है, और मैं। याद रखो मेरे भाइयों, ये नफ्स का बहुत बड़ा फितना है, बहुत बड़ा शर है ये, इसकी वजह से इंसान हलाकत और बर्बादी की तरफ जाता है। इबलीस ने क्या किया था भाई, अल्लाह की इबादत से इनकार किया था, नहीं, एक बंदे के हक तलफी किया, एक बंदे का हक अदा नहीं किया, उसने हसद किया बुग्ज किया गुरूर और तकब्बुर में आया और कहा कि मैं आना खैरुम मिन्हु, यही आना इबलीस की सिफत है, याद रखो, कहा कि आना मैं उससे बेहतर हूं, मैं को उनके सामने झुकूं, मैं को आगे बढ़ के सलाम करूं, मैं क्यों इनको माफ करूं, मैं क्यों इनसे बात करूं, मैं उनसे बेहतर हूं। ये जो याद रखो, इबलीस इसी वजह से बर्बाद हुआ, और जो भी इंसान ये मैंपन दिखाएगा वो दुनिया में बर्बाद होगा होगा, अल्लाह ताला का वादा है। अल्लाह ताला ने हदीस में फरमाया, सही मुस्लिम की हदीस है, अल किब्रिया रिदाई वल अदमतु इजारी, ये जो गुरूर और तकब्बुर और ये मैंपन ये बड़ापन ये जो है मेरे मुझे ही जेब देता है, ये मेरी चादर है मेरा इजार है, और जो इंसान इन दोनों में से एक को भी मुझसे छीनना चाहेगा, कहा कि अदब तू हूं उसको अजाब दूंगा, दूसरी रिवायत में कसम तू हूं उसको काट करके बर्बाद करके रख दूंगा, और एक रिवायत में अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि मैं उसको जो है अजब तू और इसी तरह से अजब तू हूं फिन्नार जहन्नम में दाखिल करूंगा, अलग अलग अल्फाज के साथ कहा कि उसको बर्बाद कर दूंगा, उसको दुनिया में ही। अब इबलीस बर्बाद हुआ, किस वजह से बर्बाद हुआ, इसी वजह से बर्बाद हुआ, और दुनिया में बड़े बड़े लोग अच्छे अच्छे लोग अच्छे अच्छे वादे पर रहने वाले ताकतवर वादे वाले असबाब वसाइल रखने वाले सब कुछ रहने वाले इसी गुरूर और तकब्बुर ने बर्बाद किया। नमरूद बर्बाद हुआ, फिरौन बर्बाद हुआ, हमान और कारून और शद्दाद बर्बाद हुआ, अबू लहब बर्बाद हुआ, अबू जहल बर्बाद हुआ, इसी वजह से। याद रखो, मैं को ये नबी की बात सुनू,
मैं क्यों इसके सामने जाऊं? इसीलिए नबी ने फरमाया सबसे बेहतर वही है जो इंसान आगे बढ़ के सलाम कर ले, वो सबसे अफजल है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये दुआ हमें सिखाए, कसरत से ये दुआ करो, अल्लाहुम्मा जअल फी आइनी सगीरा वजअलनी फी आयुनि الناس कबीरा, ऐ अल्लाह ताला तू मेरी निगाह में मुझे छोटा करके दिखा और लोगों की निगाह में बड़ा करके दिखा। हजरत हमारे नफ्स के शर में से एक शर ये भी है कि हमारा नफ्स हर मामले में जीतना चाहता है, जीतना, हमेशा जीतना चाहता है, कभी हारना नहीं चाहता है, हारना नहीं चाहता है। कि देखो कभी हार के भी जीतना पड़ता है, हार के भी जीतना पड़ता है, नाकामी कामयाबी की पहली सीढ़ी है। इसीलिए हर वक्त में जीतना, और इसी यही जज्बा इंसान को गुरूर की तरफ लेके जाता है, गुरूर और तकब्बुर की तरफ लेके जाता है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊंटनी थी अल कसवा, कभी मुकाबले में हारती नहीं थी। एक बद्दू आया और कहा कि अल्लाह के रसूल चलो मुकाबला करते हैं, नबी की ऊंटनी हार गई और बद्दू का ऊंट जीत गया। साहब इकराम को बड़ा रंज मलाल हुआ। नबी ने कहा कि देखो अल्लाह ताला जिसको भी उठाता है एक ना एक दिन गिराता जरूर है, ये उरूज व जवाल, ये नशेब व फराज जिंदगी में लाजिमी है, याद रखो। इसलिए जिंदगी के जो हार है उसमें भी अपने आप को कंट्रोल करो, हमेशा जीतने का जज्बा मत रखा करो, क्योंकि इसकी वजह से क्या होता है, हमारा नफ्स हमें बुराइयों की तरफ लेके जाता है। इसी तरह से हजरत हमारे नफ्स के जो फितने हैं उनमें से एक अजीम फितना यह भी है कि हमारा नफ्स हमेशा चाहता है कि मेरा हक मुझे मिलना है, मेरा हक मुझे मिलना है। कभी अपने हक से तनाजुल भी इख्तियार करो, दस्तबरदारी इख्तियार करो। नबी ने फरमाया कोई इंसान हक पर है, हक पर होते हुए उसका हक नहीं मिल रहा है, आज जो दुनिया का मंजरनामा है और हमारे मुल्क के जो हालात हैं इसके तनाजुल में आप सोचें कि देखिए हक नहीं मिल रहा है, हमारा हक है, फिर भी अल्लाह के लिए बर्दाश्त करो, सब्र करो, छोड़ दो, अल्लाह ताला कल कयामत के मैदान में। नबी ने फरमाया अना ज़ाइमुन बि बैतिन फि रबादिल जन्ना लिमन कल मिराओ इनका न मुहिक्का, अगरचे वो हक पर है उसके बावजूद भी किसी से लड़ने झगड़ने को छोड़ देता है, हक पर होते हुए नबी ने कहा मैं उसके लिए जन्नत की जमानत देता हूं, मैं उसका श्योरिटी लेता हूं, मैं उसका जामिन हूं, मैं इसको जमानत देता हूं। अल्लाह के वास्ते इन चीजों को सोचे, हमेशा अपना हक लेने के लिए नहीं, हां हक लो लेकिन हर वक्त उसी धुन में रहकर नफ्स के गलत राहों पे चले ना जाएं। इसलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि देखो इन नफ्स को कंट्रोल करो। लिहाजा खुलासे कलाम ही हुआ कि हमारे नफ्स में बहुत सारे शर तो हैं, इन शर को जो इंसान दबाए और इनको दबाकर कंट्रोल करके आगे बढ़े, कद अफलह मन ज़क्काह, वही इंसान कामयाब होता है। और इंसान के पास तीन तरह के नफ्स है, एक है नफ्स अम्मारा, सूरह यूसुफ में अल्लाह ने कहा हमेशा बुराई का हुक्म देता है। दूसरा है लफ्स लब्बामा, इंसान जब बुराई करता है उसका नफ्स उसको मलामत करता है, एक बार तो जरूर करेगा तूने ये काम किया अच्छा नहीं किया, अच्छा नहीं किया, एक बार जरूर ये नफ्स आपको कहेगा कि इसे नहीं करना चाहिए था। नफ्स अम्मारा हजार बार आपको बुराई की तरफ उभारेगा, लब्बामा एक बार भी कम से कम कहेगा कि यह गलत है। हर नफ्स के अंदर है ये, हर इंसान के अंदर है ये। और तीसरा नफ्स, नफ्स मुतमइन्ना, नफ्स मुतमइन्ना वो है जो इंसान नफ्स के हर तरह के शर से बच गया और अपने नफ्स को नफ्स मुतमइन्ना बना लिया, वही कामयाब है। यानी नेकी करने के बाद दिलों में इत्मीनान हो, और ऐसे नफ्स मुतमइन्ना के ताल्लुक से अल्लाह ने फरमाया मौत के वक्त में अल्लाह ताला ऐसे नफ्स मुतमइन्ना से कहेगा या अय्यतुहन नफ्स मुतमइन्ना इरजिई इला रब्बिकि रादियतन मर्दिया फदखुली फी इबादी वदखुली जन्नती। आई नफ्स मुतमइन्ना दुनिया में बहुत तकलीफ झेला तुमने, इसको कंट्रोल किया गया है, आज आ जाओ अल्लाह के मर्जी की तरफ आओ, खुशनोदी की तरफ आओ, अल्लाह के नेकोकार बंदों में दाखिल हो जाओ, अल्लाह के जन्नत में दाखिल हो जाओ। मौत के वक्त में ऐसे नफ्स को अल्लाह तबरक ताला की तरफ से फरिश्ते खुशखबरी देंगे। अब सवाल यह है, हमारे लिए बहुत बड़ा चैलेंज है, मैंने शुरू में भी कहा यह नफ्स हमारे लिए आजमाइश है, किसको कंट्रोल करके नफ्स अम्मारा को नफ्स मुतमइन्ना बनाना यह हमारी जिम्मेदारी है। बना दिए तो कामयाब है, नफ्स मुतमइन्ना कैसे बनाना है, अल्लाह के रसूल के दुआ में आपको सुना देता हूं।
अल्लाह के रसूल ये दुआ करते थे, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका नफ्सम बिका मुतमाइन्ना, अल्लाह ताला मैं तुझसे नफ्से मुतमाइन्ना का सवाल करता हूँ। नफ्से मुतमाइन्ना कौन है? तुमिनु बिलिकाइक, अल्लाह ताला नफ्से मुतमाइन्ना वो है जो तेरे लिका तुझसे मुलाकात करना, नफ्से अम्मारा को मुतमाइन्ना बनाने का ये पहला तरीका। आखिरत की फिक्र, आखिरत का डर, मौत को हमेशा याद करो, मौत को याद करो, एक ना एक दिन मरना है। अचानक किसी ने लिखा पढ़ी करके नहीं लाया है, अल्लाह के पास जवाब देना है। मौत को याद करो, आखिरत की फिक्र किया करो, तो आपका नफ्स मुतमाइन होगा, नफ्स मुतमाइना बनेगा, नफ्स अम्मारा को आप मार सकते हो। और इसी तरह से वह तसनाओ व तकनाओ भी आता, और नफ्स मुतमाइना वो है जो अल्लाह ताला तेरी दी हुई चीजों पर वो राजी बराजा हो जाए, कनात इख्तियार कर ले। सबका खुलासा इसी हदीस में है, इसी दुआ में है। वो नफ्स अल्लाह ताला तुमिनु बिलिकाइक वो तकनाओ भी आताइक, तूने जो कुछ दिया उस पर राजी है और उस पर कनात इख्तियार किए, वो तर्जा भी कदाइक और तेरे फैसले पर राजी है। अल्लाह ताला तूने जो भी जिंदगी में फैसला किया, अल्लाह तेरे फैसले पर हम राजी हैं, अच्छा है बुरा है जो भी है अल्लाह का फैसला है, अल्लाह के फैसले पर राजी हो जाओ, तो गोया के यही नफ्स आपका अम्मारा मुतमइन्ना बन जाएगा। फिर खुलासे के तौर पर याद रखिए, नफ्स अम्मारा को मुतमइन्ना बनाना है, सबसे पहले आखिरत, अल्लाह से मुलाकात, अल्लाह के सामने जवाबदेही, और मौत और कब्र को याद करो हर वक्त और कोई भी गुनाह करने से पहले। और दूसरी चीज, अल्लाह ने जो कुछ दिया उस पर कनात इख्तियार करो। कनात हसद बोग्स लालची ऊपर बढ़ना ये करना आरजुए तमन्नाएं हिर्स हवस सबका इलाज है ये, कनात इख्तियार करो। और तीसरी चीज ये है, अल्लाह के फैसले पर राजी हो जाओ, जो भी अल्लाह ने हालतें दी है उस पर राजी हो जाओ, तुम्हारा नफ्स मुतमाइन्ना बन जाएगा और तुम खुश रहोगे, खुशहाल जिंदगी भी गुजारोगे, ना खा के तकलीफ में और बीमारी में तड़पते हुए भी आपको सुकून मिलेगा, मौत में भी आपको मुस्कुराना आएगा। दुआ रब्बुल आलमीन से अल्लाह तबरक तआला हमें और आपको नफ्से मुतमाइन्ना बनाने की तौफीक अता फरमाए। इलाल आलमीन सारे मुसलमानों की जान माल इज्जत व आबरू दीन व ईमान अहलो अयाल की हिफाजत फरमाना। अल्लाह ताला तो हमें इत्मीनान व सुकून की जिंदगी नसीब फरमाना। अल्लाह तो जालिमों के जुल्म से हमें नजात देना। रब्बना ला तजअलना फितनतन लिलकौमिज़ ज़ालिमीन व नजिना बिरहमतिका मिनल कौमिल काफिरीन। अल्लाहुम्मा इन्ना नजअलुका फी नुहूरिहिम व नऊदु बिका मिन शुरूरिहिम। रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना अव अख्तअना। रब्बना वला तहमिल अलैना इस्रन कमा हमलतहु अला الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك درك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجعة نقمتك وجميع سخطك اللهم إنا نعوذ بك من الحور بعد الكور اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر والذلة والقلة ونعوذ بك أن نظلم أو نظلم اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيئ الأسقام ومن سيئ الأسقام ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربي هب لي من الصالحين ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة आइन। ये अल्लाह ताला जो कुछ मांगने से रह गया तो अपनी शान से नवाज देना। आमीन या रब्बल आलमीन।